देखिए जैसे कि इस तरीके से सिस्टम को चालू करते हैं, इस तरीके से बीप आवाज़ आता है, तो आप डायरेक्टली इसका पावर बंद कर दीजिएगा। क्योंकि पावर बंद करके 2-3 बार पावर बटन चालू कर दीजिए, ताकि जितने भी मदरबोर्ड में पावर है वो निकल जाएंगे। उसके बाद यहाँ से आप इस रैम को निकाल देना है। इसके बाद दूसरी रैम को लगाना पड़ेगा। ठीक है, हमने अभी रैम को इस तरीके से लगा दिया है। अभी देखिए उसके बाद पावर बटन चालू करते हैं तो हमारा सिस्टम चालू हो जाएंगे। ठीक है, देखिए चालू भी हो गया। जैसे कि चालू होते ही देखिए हमारा ना जो नंबर लॉक की है ऑफ ऑन चालू हो जाएगा। देखिए डिस्प्ले भी आ गया है। ठीक है, इस तरह से डिस्प्ले भी आ गया है। तो जब भी अगर इस तरह से आता है तो ये नंबर लॉक की अगर ऑन ऑफ करते हैं नहीं चलता है, इसका मतलब रैम की इशू है। कभी कभी डस्ट भी रहता है तो एक बार क्लीन करके डालना पड़ता है। तो अभी तो हमने रैम क्लीन करके डाल दिया है। तो जब भी डाल दें उसकी इस तरह से कट रहता है, उसको कट को देख के डालना पड़ेगा। जैसे कि इस तरह से कट है रैम में, देखिए इस तरह से कट है, वो कट को मैच करके डालना पड़ेगा। ठीक है, ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग।